हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका कुकिंग कमलेस में। आज मैंने आपके लिए एक बहुत ही अच्छी होम रेमेडी, जिसको हम बोलेंगे जो कफ कोल्ड को काटती है और दूर करती है, हमने बनाई है जिंजर कैंडी। तो ये खाने में भी बहुत अच्छी है और घर के सामान से ही बनाई है। हमने इसके अंदर शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है। शुगर हमने किस चीज़ में क्या डाला है, इसके अंदर हमने बस गुड़ डाला है, जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। तो आप देख सकते हैं कितनी आसान है ये। जब मेरे को बनाते हुए आप देखेंगे कि हमने किस तरीके से इसको बनाया है और इसके अंदर हमने क्या क्या मसाले डाले हैं। तो चलिए अब हम इसे बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने जिंजर ले ली है और इसको हम डायरेक्ट गैस के ऊपर रख के हम इसको सेकेंगे। ये देखिए, हम इसको भूनेंगे पूरा अच्छी तरह, अंदर तक रोस्ट हो जानी चाहिए। ये देखिए, हमारी अदरक फर्स्ट क्लास भुन गई है। अब हम इनको निकाल के डायरेक्ट पानी में डालेंगे। अब हम इसको इस तरह करके छील लेंगे। ये देखिए, इतना फर्स्ट क्लास हमारा अदरक रोस्ट हो गई है और इसको हम छील के निकाल रहे हैं। इसका छिलका बिल्कुल अलग कर देंगे। हमने अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। एक बात का आप ध्यान रखें, इसके लिए जब भी अदरक लें तो ज़्यादा रेशे वाली ना लें, कम रेशे वाली अदरक लें। तो अब हम इसको ग्राइंड करते हैं। अब हम इसके अंदर ये थोड़ा 1 चम्मच डालेंगे घी। अब हम इसके अंदर ये डाल देंगे अपना अदरक का सारा पेस्ट। इसको अच्छी तरह हम भून लेंगे। अदरक हमारा अच्छी तरह भुन गया है। जो भी इसका पानी था वो सारा सूख गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये गुड़। गुड़ को हम पिघलाएंगे, पिघल के सब वो अदरक के साथ मिल जाएगा। ये देखिए, गुड़ हमारा मेल्ट होने लगा है। जिसको हम सुपर टेस्टी बनाने के लिए और थोड़ी जायकेदार बनाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च, हल्दी और काला नमक, जो इसको बहुत ही बढ़िया टेस्ट देंगे और जायकेदार बनाएंगे, क्योंकि इसके अंदर हमने काले नमक का इस्तेमाल किया है। अच्छी तरह हम मसालों को इसके साथ पका के मैश करेंगे। अब आप देख रहे होंगे जो हमारा गुड़ का सारा मिक्स है वो थोड़ा सा गाढ़ा होता जा रहा है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसको एक ट्रे में निकाल के ठंडा करेंगे। ये देखिए, हमारा गुड़ का और अदरक का जो हमने मिश्रण पकाया था वो इस तरह हमें सूखा चाहिए। इतना हमें गुड़ को पकाना है कि इस तरह सूख जाए। अब हम क्या करेंगे, अपने हाथ में थोड़ा सा घी लगाएंगे और इसको उठाएंगे। बॉल आप जितनी मर्जी बड़ी बनाएं, छोटी बनेंगी तो ज़्यादा अच्छी रहता है। ये देखिए, इस तरह बन गई है। और ये हमने लिया है शुगर पाउडर। अब इसको हम इसके अंदर डाल के कोटिंग करके ऐसे निकाल देंगे। तो हम अब सारी पहले इसकी बना लेंगे हम, उसके बाद हम कट्ठी बाउल बना के सारी हम कोटिंग करेंगे। ये लीजिए, हमारी जिंजर कैंडी तैयार है। हम घर जैसे हमें कफ कोल्ड हो जाता है तो हम बाहर से विक्स लेके खाते हैं, उसमें पता नहीं क्या क्या होता है। तो जब हमारे घर के अंदर हम इतनी शुद्ध चीज़ बना सकते हैं तो हम क्यों ना बनाएं और क्यों ना खाएं। तो ये देखिए, हमने कितनी आसान और कितनी बढ़िया तरीके से इसको बना लिया है
और अपने घर के जो मसाले हैं इसके अंदर काली मिर्च, काला नमक और हल्दी डालिए, जो कि हमारे कफ कोल्ड को काटती है। तो ये छोटे बच्चों को भी हम पकड़ाएंगे तो वो चूस चूस कर जैसे टॉफियाँ खाते हैं वो भी खा लेंगे। तो ये सबको पसंद आने वाली एक हमने बहुत ही बढ़िया कैंडी बनाई है, जिसको हम जिंजर कैंडी बोलते हैं। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और अपने बच्चों का जुकाम खांसी दूर कीजिए, क्योंकि सर्दियों का आगाज हो चुका है, सर्दियां आ चुकी हैं। तो हमें ये गर्म चीज़ें बना के रखनी चाहिए और हमें खानी चाहिए, ना कि हमें बार बार डॉक्टर के पास जाके हमें दवा खानी चाहिए। तो चलिए, अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम अगली वीडियो में।